मैं प्लास्टिक की बोतल को बेकार समझकर फेंकने ही जा रही थी कि तभी मेरी दादी ने मुझे रोक लिया और बोलने लग गई कि अरे बेटा रुको, इसको हमें फेंकना नहीं है बल्कि इसका हमें बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल करना है। मैंने कहा प्लास्टिक की बोतल का भला अब क्या इस्तेमाल हो सकता है? तो दादी ने बोला कि चलो आओ मैं तुम्हें बताती हूँ। तो यहाँ पर दादी माँ ने कोल्ड ड्रिंक की बोतल जिसमें कोल्ड ड्रिंक पहले ही थी उसमें यहाँ पर नमक डाल दिया। जैसे ही दादी माँ ने यहाँ पर नमक डाला, नमक कुछ इस तरीके से अच्छे से रिएक्ट होना शुरू हो गया और फटाफट से मैंने इसके ऊपर ढक्कन लगा दिया। तो दादी माँ ने बोला कि इसके ऊपर ढक्कन लगाने से क्या होगा कि ये बहुत ही अच्छा रिएक्शन देगा।